दोस्तों मैं मनीष कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल HR टेक्निकल हेल्प में। तो दोस्तों आज हमारे पास एक ये क्विड गाड़ी आई है, तो इसमें आ रही है MIL लाइट। तो इस MIL लाइट को हमने सर्च किया। दोस्तों इसमें प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है, ना मिसिंग है या फिर चलते टाइम को एक्सीलेट छोड़ रही है, इस टाइप की इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस प्रॉब्लम ये है कि इसमें MIL लाइट आ रही है। अभी अब हम लोगों ने इसको स्कैन किया गाड़ी को, तो इसमें प्रॉब्लम मिली। ये आपको दिखाते हैं, ये आ रहा है लो फ्यूल मिसफायरिंग, पोल्यूशन मिसफायरिंग, लो फ्यूल मिसफायरिंग, डिस्ट्रक्टिव मिसफायरिंग। अब ये मेमोरी में दिखा रहे हैं, मगर ये बार बार आ रहे हैं। क्लियर करने के बाद भी तुरंत 2-3 सेल मारेंगे, उसके बाद फिर से आ रहा है। तो इसके लिए दोस्तों हम चेक करते हैं लो फ्यूल। तो इसमें मतलब फ्यूल से रिलेटेड है कोई ना कोई प्रॉब्लम। तो हम अभी आप लोगों को चेक करके दिखाते हैं क्या क्या चीज़ें चेक करनी चाहिए। इसके लिए पहले हम करेंगे इसका फ्यूल की सप्लाई चेक करेंगे, इसका प्रेशर कितना क्या आ रहा है। उसके बाद आप लोगों को आगे प्रोसेस से चेक करके दिखाएंगे। हम पहले इसकी फ्यूल चेक करेंगे। ये हमारी पाइप इसमें लग रही है, इसके लॉक होते हैं दोनों, वो दबा के हम निकालेंगे। अब देख सकते हैं दोनों लॉक है, इनको दबा के निकाल लेंगे। अब इसका हम फ्यूल प्रेशर चेक करेंगे, इसमें सही से फ्यूल आ रहा है या फिर कम आ रहा है, तो वो चेक करके दिखाएंगे आप लोगों को। तो भी चेक करेंगे, करिए भाई। देख सकते हो फ्यूल का प्रेशर सही आ रहा है, हटा के फिर लगा। देख सकते हैं प्रेशर सही से आ रहा है, सही आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। अभी फ्यूल पंप को खोल के फिर दिखाएंगे आप लोगों को उसमें क्या दिक्कत है। दोस्तों इन गाड़ियों में ज़्यादातर प्रॉब्लम आती है, जैसे हमारा फ्यूल पंप होता है, तो उस फ्यूल पंप में जो हमारा फिल्टर लगा हुआ होता है वो चोक हो जाता है, तो इसके कारण भी ये दिक्कत आती है। तो अभी आप लोगों को फ्यूल फिल्टर खोल के दिखाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका फ्यूल पंप होता है, क्विड है ये। इसका ये निकालेंगे, कपलर हटाएंगे, ये दोनों पाइप हटाएंगे, इनको खोल लेंगे। आप लोगों को अभी खोल के दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे इस गाड़ी का फ्यूल पंप खोल लिया है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये बिल्कुल चोक हो रहा है, इसके अंदर से बहुत सारी डस्ट जमी हुई है। हम पहले इसको साफ़ कर देते हैं, साफ़ करके फिर इसको लगाते हैं। फिर उसके बाद आप लोगों को चेक कराते हैं इसमें प्रॉब्लम है या ख़त्म हो गई। अब इसको निकाल लेते हैं हम पहले फ्यूल फिल्टर को। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसको साफ़ कर दिया है। पहले इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट थी, तो अभी इसको साफ़ कर दिया। अभी इसको लगाएंगे। तो दोस्तों ये फ़िल्टर लगाना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये इस पेट्रोल को सोख के रखता है, स्टोर करके रखता है। तो इसलिए अगर गाड़ी दचके बचके में जाए तो पेट्रोल इधर उधर हो तो मोटर पेट्रोल का ये प्रेशर कम ना करे, इसलिए ये लगाया जाता है ताकि इसमें स्टोर रह सके पेट्रोल, इसलिए ये लगाया जाता है। और ये अभी चौक था, अभी क्लीन कर दिया। इसको लगा के फिर देखते हैं प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं हुई, फिर आगे देखते हैं क्या कुछ प्रोसेस करना है। तो दोस्तों हमने इसकी फिटिंग कर दी है, अभी इसका कपलर वगैरह लगा लेते हैं। फिर इसको स्टार्ट करके और थोड़ा चला के देखेंगे अभी भी कोड आ रहा है या नहीं आ रहा है, इससे हमारी प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं हुई। बाकी हमारा ये फिल्टर तो चौक था, इसमें बहुत सारी डस्ट जमी हुई थी। अभी हम इसको चला के दिखाते हैं आप लोगों को, स्कैन करके दिखाते हैं अभी भी कोड आ रहा है, कोई कोड दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। बाकी प्रॉब्लम तो नहीं थी और बाकी पता भी नहीं चल रहा है। मैं ये लाइट भी नहीं आ रही, अभी स्टार्ट करके देखा है हमने। अभी एक बार देख लेते हैं स्कैन करके, फिर रिपोर्ट में देख लेते हैं। इसमें ये आ रहा है, ये कोड किसका रह गया। ये दोस्तों अल्टरनेटर का आ रहा है। बाकी हमारी वो प्रॉब्लम शायद सोल्व हो गई है। एक बार स्टार्ट करके और देख लेते हैं। हमें ये लाइट अभी भी आ रही है, नहीं आ रही है। अभी भी कोई लाइट नहीं आ रही है, आप देख सकते हैं कोई लाइट नहीं आ रही है। एक्सीलेटर करके देखते हैं।
इसको हम एक बार दोबारा से फिर रीस्कैनिंग कर लेते हैं। दोबारा से रीस्कैनिंग कर लिए हैं तो अभी भी इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस यही एक अल्टरनेटर कोड आ रहा है क्योंकि इसका कपलर टूटा हुआ है। हम उसका कुछ जुगाड़ करेंगे, उसी का बार बार कभी कभी कोड आ रहा है, वो हिल जाता है। तो दोस्तों बाकी हमारी ये गाड़ी की प्रॉब्लम थी।